हाथों को ज्वाइन कीजिए और इस एनर्जी को अपने ऊपर शावर कीजिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। एक्सेल करते हुए आहिस्ता आहिस्ता डाउन। एक दफा फिर रिपीट करेंगे। इनहेल करते हुए बोथ स्टैंड अप। एक्सेल कीजिए, लंबा इनहेल कीजिए, मैक्सिमम ऑक्सीजन ले लीजिए। एन इसको खींच लीजिए, मोला बंद लगा लीजिए, दोनों बाजू सामने। 1 2 3 4 5 बैक। 1 2 3 4 5। इनहेल करते हुए आप, एक्सहेल करते हुए फॉरवर्ड बेंडिंग। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। राइट हैंड से राइट फुट को टच करते हुए राइट हैंड दोनों टांगों के बीच में। 5 6 7 8 9 10। बैक टू फॉरवर्ड बेंडिंग पोजीशन। 1 2 3 4 5 बैक। 1 2 3 4 5। इनहेल अप, एक्सहेल फॉरवर्ड बेंडिंग। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। लेफ्ट हैंड से लेफ्ट फुट को टच करते हुए लेफ्ट हैंड दोनों टांगों के बीच में, राइट हैंड आसमान की जानिब, दोनों हाथों के दरमियान 180 डिग्री का एंगल। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बैक टू फॉरवर्ड बेंडिंग पोजीशन। 1 2 3 4 5 44 45 46 47 48 49 100। चलिए 4 5। इनहेल करते हुए इसको वापस कीजिए, लेफ्ट पैर को इनहेल करते हुए फोल्ड कीजिए, दोनों हाथ से घुटने को पकड़िए, एक्सहेल करते हुए इसको सीने से लगाइए। 1 2